हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल दैट इज गेट इट क्लियर। फ्रेंड्स, जैसे कि आपको पता है कि 817 की आज हियरिंग थी, बट हमें सोर्सेज से ऐसा पता चला है कि आज आपका 817 का केस जो है वो कोर्ट में नहीं लग पाया है। तो फ्रेंड्स, आज शाम को ही बोर्ड वालों ने एक नोटिस रिलीज किया है और उसमें ऐसा लिखा है कि जिन लोगों का टाइप टेस्ट 8/9/2021 को होने वाला था वो आपका क्या हो चुका है, पोस्टपोन हो चुका है जब तक कोई फर्दर ऑर्डर कोर्ट से नहीं आता। फ्रेंड्स, नेक्स्ट डेट जो है हियरिंग की वो हमें मिली है 8/9/2021 की। और फ्रेंड्स, नोटिस में ऐसा भी लिखा गया है कि जिन लोगों का टाइप टेस्ट 9 तारीख से लेके 12 तारीख तक है वो भी क्या हो गए हैं, पोस्टपोन हो चुके हैं। फ्रेंड्स, जैसे कि आप इसमें देख रहे हैं कि हमें हियरिंग की डेट जो है वो जल्दी से जल्दी मिल रही है। तो फ्रेंड्स, इसमें एक पॉजिटिव बात ये भी है कि हमें इसका रिजल्ट जो है वो जल्दी ही देखने को मिलेगा। और फ्रेंड्स, कुछ ऐसा रिजल्ट होगा कि जिससे हमारा जो ये प्रोसेस रुका हुआ है वो हमारा स्मूथली चल सके। तो फ्रेंड्स, हम आशा करते हैं कि हमें एक अच्छा डिसीजन मिलेगा एंड होप फॉर द बेस्ट। ऑल इज वेल। थैंक यू।